Hello everybody, welcome to Success CD's Education. I hope all of you all are doing fine. And this is your educator Srishti. We are going to look at your Geography NCERT series. We are doing your class 8th Geography NCERT. Before I take you forward, I would request all of you all watching these lessons that if you happen to like them, do hit the like button and also subscribe to our channel so that you keep receiving updates from our end. So what is the chapter that we are going to look at today? As you can see on your screens, we are going to talk about chapter 2, which talks of land, soil, water, natural vegetation and wildlife resources. So basically, these are all the things that affect our lifestyle, right? So we are going to look at this in today's lesson. And in the previous lesson, I had discussed about resources. So please watch all of these in sequence so that you're able to correlate to the chapters. Today, I will tell you how land, soil, water, natural vegetation and wildlife resources affect our life. So ye sari cheezo se lifestyle kaise badalti hai? As the land changes, the soil changes, the water changes, तो हमारे जगह जगह की life भी बदल जाती है. So we will discuss all of this and I will try to assimilate all the information and give it to you. तो देखिए, our earth is full of a variety of land, climate, water, vegetation and animal resources. तो जब हमने resources की बात की थी तो मैंने आपको बताया था resources are anything that are of use to mankind. Mankind's use, okay? So we use resources, जैसे कि आपकी pencil हो गई, आपके notebooks हो गए, trees हो गई, ये natural हो सकते हैं, ये man-made हो सकते हैं, जिसे हम human-made भी कहते हैं, और humans itself are a resource, जो कि मैंने आपको बता दिया था in complete details. तो वैसे ही land, climate, water, vegetation, and animals, they all act as resources. अब कैसे वो हम लोग आने वाले slides में देखेंगे. People living in different parts of the world lead different types of life. तो आपके chapter में एक example दिया गया है दो जगह का. One is Africa and the other is New Zealand. तो ये लोग क्या कहते हैं? ये लोग ये दिखाना चाहते हैं कि Africa और New Zealand different parts of the globe में located हैं. ये दोनों different countries हैं. Different continents हैं, so the lifestyle is different. अब जैसे कि अफ्रीका में सुबह सुबह एक बच्चा उठता है और वो पानी भरने जाता है. Over there the land is also not suitable for agriculture, that is why they don't have much of agriculture. And New Zealand in contrast, यहाँ पे क्या देखने को मिलता है? That sheep is found in abundance. Abundance मतलब बहुत ज़्यादा sheep है. तो यहाँ के लोग sheep rearing practice करते हैं. And the land here is also good. There is no water issues also. So the African lifestyle and the New Zealand lifestyle both are very much different. So that is why they try to tell you कि with change in land, with change in water resources, with change in other resources that are available. अब जैसे यहाँ पे ship नहीं देखने को मिल रही है. So आपका animal resources अलग है both the places में. That is why the lifestyle is also different. So people living in different parts of the world lead different types of life because of variety of resources. Next क्या है? Land. तो land के बारे में अगर हम पढ़ते हैं तो हमें क्या मालूम होता है? Land is basically where we stay, right? So it is an important resource. It covers 30% of your earth's surface. So land क्या है? Land is a natural resource or a human-made resource. Land is a natural resource. ये हम क्यों कहते हैं? क्योंकि land nature से मिला है हमें. But is road a natural resource? Then it is no. Road is a human-made resource. Land के ऊपर जब हम roads बनाते हैं, this is made through the activity of construction. Okay? So this is the difference between resources. अब ये जो land है, ये 30% of the earth surface को cover करता है. 70% क्या है? Water है, जिसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे. But यहाँ क्या कह रहे हैं कि इतना land होने के बाद भी land crunch होती है, क्योंकि most of the land is not habitable. Habitable मतलब देखिए, habitat क्या होता है? जहाँ पे लोग settle हो सके. If you can build a settlement, that means you can have a habitat in some place. But for example, बहुत cold places में चल जाइए, like Antarctica या फिर Arctic region.
बहुत डेजर्ट रीजन्स में चले जाइए, डेंसली फॉरेस्ट एरियाज में अगर आप चले जाइए, तो इनका जो लैंड है इसको हम नॉट हैबिटेबल लैंड कहेंगे, बिकॉज वी कैन नॉट सेटल हियर। टुडे यू आर लिविंग इन अ प्लेन एरिया सपोज, कल को मैं आपको एक फॉरेस्ट में जा कर के बसने बोलूँ, विल यू बी एबल टू कैरी आउट ऑल योर लाइफ एक्टिविटीज़? नो, यू विल फेस वेरियस काइंड ऑफ इशूज़। दैट इज़ वाई वी से दैट लैंड इज़ एन इम्पॉर्टेंट रिसोर्स, बट वी मस्ट यूज़ इट इन अ बेनिफिशियल मैनर, बिकॉज मोस्ट ऑफ द लैंड इज़ नॉट हैबिटेबल। नॉट हैबिटेबल की मीनिंग क्या होती है वो मैंने आपको समझा दिया। अब देखिए, लैंड की लेस, लैंड जो है उसमें पॉपुलेशन रहती है, राइट? व्हाट इज़ पॉपुलेशन? पॉपुलेशन इज़ द नंबर ऑफ पीपल लिविंग इन अ पर्टिकुलर एरिया, नंबर ऑफ पीपल लिविंग इन अ पर्टिकुलर एरिया इज डिफाइंड एज पॉपुलेशन। इफ़ आई आस्क यू विच इज़ द मोस्ट पॉपुलेटेड कंट्री इन द वर्ल्ड, द करेक्ट आंसर गाइज इज़ चाइना, एंड नेक्स्ट इन लाइन इज़ इंडिया। सो इंडिया सेकेंड मोस्ट पॉपुलेटेड कंट्री है, बट सून इंडिया विल सरपास चाइना एंड बिकम द मोस्ट पॉपुलेटेड कंट्री। अब लेस पॉपुलेशन कहाँ कहाँ देखने को मिलता है? जहाँ पे रग्ड टोपोग्राफी हो। टोपोग्राफी क्या होती है? एक फिजिकल स्ट्रक्चर होती है एक जगह की, अगर वो बहुत ही स्ट्रेट नहीं हो या फिर रग्ड हो तो वहाँ पे ज़्यादा लोग नहीं बस सकते। स्टीप स्लोप्स हो, फॉर एग्जांपल हिली एरियाज, तो यू विल फाइंड लेस पॉपुलेशन देयर बिकॉज लाइफ इज़ डिफ़िकल्ट। वाटर लॉक्ड एरियाज में भी आपको कम पॉपुलेशन देखने को मिलेगा, बिकॉज व्हाट हैपेंस इज, सपोज टुडे यू हैव टू गो टू स्कूल एंड इन योर एरिया देयर इज़ वाटर लॉगिंग इशू, तो क्या हो जाएगा इससे? यू विल नॉट बी एबल टू मेंटेन अ डिसेंट लाइफ, राइट? देयर विल बी सर्टन प्रॉब्लम्स दैट माइट अराइज, सो द वाटर लॉक्ड एरियाज विल ऑल्सो हैव लेस पॉपुलेशन। डेजर्ट में रेनफॉल नहीं होती है, क्लाइमेट बहुत ही एक्सट्रीम होता है, तो यहाँ पे भी कम लोग पाए जाते हैं। थिक फॉरेस्ट में एनी विच वे बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ वाइल्ड लाइफ एंड इनहैबिटेबिलिटी ऑफ दैट रीजन आपको कम लोग देखने को मिलेंगे। तो कौन कौन सी जगह में हमें कम पॉपुलेशन देखने को मिलता है? फर्स्ट इज, इफ देर इज़ अ क्वेश्चन, लेस पॉपुलेशन फाउंड इन रग्ड टोपोग्राफी, स्टीप स्लोप्स, वाटर लॉक्ड एरियाज, डेजर्ट्स एंड ऑल्सो थिक फॉरेस्ट, ओके? ऑल ऑफ दिस विल हैव लेस पॉपुलेशन। और ज़्यादा पॉपुलेशन कहाँ देखने को मिलेगा? तो प्लेन टाइप ऑफ एरियाज एंड रिवर वैलीज, क्योंकि यहाँ पे एक तो लैंड सूटेबल रहेगा, एग्रीकल्चर कर सकते हैं लोग, लिविंग ईजी हो जाती है, लाइफ कंडीशंस ईजी हो जाती हैं, ओके? लाइफ कंडीशंस ईजी एंड वाटर इज़ ऑल्सो अवेलेबल, सो यहाँ पे क्या होगा, ज़्यादा लोग रहेंगे और इसे हम डेंसली पॉपुलेटेड रीजन्स ऑफ द वर्ल्ड बोलेंगे, सच एज इंडियन गैंगेटिक प्लेन्स। गैंगेटिक प्लेन्स, ओके, गंगा रीजन के इन एंड अराउंड यू विल फाइंड अ लॉट ऑफ पॉपुलेशन, सिमिलर विद अदर प्लेसेस, बट इन डेजर्ट लाइक एरियाज और इन अमेजॉन रेन फॉरेस्ट और इन अंटार्कटिका यू विल फाइंड लेस पॉपुलेशन, राइट? सो दिस आर द प्लेसेस दैट ऑफर यू सूटेबल लैंड एंड दैट इज़ वाई दे हैव मोर पॉपुलेशन। पॉपुलेशन को हम जनसंख्या भी कहते हैं। ज़्यादा जनसंख्या कौन सी एरियाज में रहेगी? प्लेन्स एंड रिवर वैलीज में। अब देखिए, लैंड की यूजेस क्या होती है? अब जैसे मैंने आपको कहा कि लैंड इज़ अ रिसोर्स, कोई भी एक चीज़ जब रिसोर्स होती है तो उसके कई यूजेस होते हैं। लैंड किस किस चीज़ में यूज़ किया जा सकता है? फॉरेस्ट्री में यूज़ किया जा सकता है, फॉर एग्रीकल्चर वी रिक्वायर लैंड, फॉर माइनिंग एक्टिविटीज़ ऑल्सो वी रिक्वायर लैंड, जिसके बारे में हम चैप्टर 3 में पढ़ेंगे। आज जो आपके घर बने हैं, स्कूल्स हैं, ऑल ऑफ दोज आर बिल्ट ऑन लैंड, सो लैंड इज़ अगेन यूजफुल फॉर बिल्डिंग पर्पजेज ऑल्सो। रोड कंस्ट्रक्शन इज़ पॉसिबल ओनली बिकॉज ऑफ लैंड। इंडस्ट्रीज़ को आप सेटअप कर सकते हैं इफ़ देर इज़ अवेलेबिलिटी ऑफ लैंड, सो दिस आर सम ऑफ द यूजेज ऑफ लैंड। नाउ इफ़ आई आस्क यू कि अगर आपको कुछ और यूजेस पता चल रही हैं तो आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में बताएंगे। इफ़ देर आर एनी अदर यूजेज ऑफ लैंड यू विल लेट मी नो, ओके? थिंक ऑफ इट एंड जस्ट सी वॉट अदर यूजेस कैन बी देयर ऑफ लैंड। फिजिकल फैक्टर्स जैसे कि टोपोग्राफी, जो कि एक फिजिकल फीचर होता है एक जगह का, सॉइल, सॉइल इज़ अ ग्रेनी मटीरियल, ठीक है,
जो हमें प्लांट्स ग्रोथ वगैरह के लिए चाहिए होते हैं, एग्रीकल्चर के लिए चाहिए होता है। सॉइल भी बहुत टाइप्स के होते हैं, फॉर एग्जांपल रेड सॉइल, लैटराइट सॉइल। जिस एरिया से आप जाएंगे, कुछ एरिया में एलोवियल सॉइल, कुछ एरिया में क्ले सॉइल, सो डिपेंडिंग ऑन द एरियाज यू विल हैव डिफरेंट काइंड ऑफ सॉइल। क्लाइमेट इज़ द सम टोटल ऑफ वेदर, मिनरल्स जो कि हमें रॉक्स में से मिलते हैं मिनरल्स, ओके। दिस फैक्टर्स प्लस अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर, कितना पॉपुलेशन है, किस टाइप की टेक्नोलॉजी है, ये सारे फैक्टर्स डिटरमाइन करते हैं कि हम लैंड को कैसे यूज़ करेंगे। लैंड यूज़ इज़ बेस्ड ऑन द फैक्टर्स ऑफ अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर, पॉपुलेशन, टेक्नोलॉजी एंड ऑल्सो बेस्ड ऑन टोपोग्राफी, क्लाइमेट एट्सेट्रा, ओके। बेस्ड ऑन वट टाइप ऑफ वाटर इज़ अवेलेबल यू विल बी एबल टू डिसाइड, इफ देर इज़ मोर वाटर यू विल डू मोर ऑफ एग्रीकल्चर, इफ देर इज़ लेस ऑफ वाटर यू विल नॉट बी एबल टू डू इट, यू विल लुक फॉर ऑल्टरनेटिव सोर्सेज। तो इस टाइप से लैंड यूसेज डिटरमाइन होती हैं। क्लासिफिकेशन ऑफ लैंड, अब लैंड क्या है, लैंड के यूजेस क्या हैं, ये सब पढ़ लिया। अब लैंड के टाइप्स होते हैं, तो एक टाइप लैंड का क्या है, प्राइवेट लैंड, जो इंडिविजुअल्स ओन करते हैं। इंडिविजुअल्स मतलब यू एंड मी। इफ़ यू आर ओनिंग अ लैंड सेपरेटली, दैट इज़ योर प्राइवेट लैंड। योर फादर हैज़ अ हाउस, दैट इज़ हिज प्राइवेट प्रॉपर्टी, क्योंकि आज कोई भी उसमें आकर के रह नहीं सकते। दैट इज़ योर होम, इट इज़ फॉर यू एंड फॉर योर फैमिली, सो इट इज़ योर प्राइवेट लैंड एंड दैट इज़ वाई इट इज़ नोन एज प्राइवेट लैंड, क्योंकि कुछ एक इंसान या फिर एक फैमिली उसे ओन करती है एंड इट इज़ नॉट अवेलेबल फॉर पब्लिक। आज आपके घर में कोई भी आ करके हक से रह पाएगा क्या? नहीं रह पाएंगे, बिकॉज दैट इज़ योर प्राइवेट लैंड। नेक्स्ट, व्हाट इज़ द अदर क्लासिफिकेशन ऑफ लैंड? कम्युनिटी लैंड। तो कम्युनिटी वर्ड से आपको दो वर्ड्स मिलते हैं, एक तो आप कॉमन समझ सकते हो जो कि सबके लिए है, इट इज़ फॉर अवेलेबल फॉर पब्लिक या फिर मोर ग्रुप ऑफ पीपल, ओके, और ग्रेटर नंबर ऑफ पीपल। सो कम्युनिटी लैंड वो है जहाँ से आप किसी को रेस्ट्रिक्ट नहीं कर सकते, या तो कुछ लोग मिलकर के उस प्रॉपर्टी को खरीदते हैं एंड दे यूज इट फॉर कॉमन एक्टिविटीज सच एज कलेक्शन ऑफ फॉडर, कलेक्शन ऑफ फ्रूट्स, मेडिसिनल हर्ब्स एट्सेट्रा। सब कोई तो प्राइवेट लैंड ओन नहीं कर सकते, सो दे यूज़ कम्युनिटी लैंड। अपार्ट फ्रॉम दैट, प्लेसेस लाइक हॉस्पिटल्स विच आर अवेलेबल फॉर एवरीबडी कैन ऑल्सो बी प्राइवेट और इट कुड बी गवर्नमेंट, इट कुड बी कम्युनिटी ओन्ड। सो दिस आर सर्टन काइंड ऑफ एग्जाम्पल्स। प्राइवेट लैंड इज़ फॉर प्राइवेट पीपल सच एज योर ओन होम्स, राइट, एंड कम्युनिटी लैंड इज़ फॉर अ ग्रुप ऑफ पीपल, लार्जर ग्रुप ऑफ पीपल और फॉर एवरीबडी एंड दिस आर फॉर कॉमन एक्टिविटीज, ओके। वट आर द प्रॉब्लम्स विथ लैंड? अब लैंड के बारे में पढ़ा, लेकिन डू लैंड ऑल्सो हैव सर्टन प्रॉब्लम्स? आर देर सर्टन इशूज दैट कैन अराइज आउट ऑफ लैंड यूज? येस इट कैन, क्योंकि देखिए ह्यूमन बींग्स बढ़ गई हैं। एज आई टोल्ड यू, इंडियन पॉपुलेशन इज गोइंग टू बी द लार्जेस्ट इन द वर्ल्ड वेरी सून, ओके। सो वॉट इज़ हैपनिंग इज लैंड तो हमारा लिमिटेड है, लैंड की क्वान्टिटी क्या आप बदल सकते हो? यू कांट चेंज इट, इट इज़ अ फिक्स्ड रिसोर्स, ओके। बट आर नीड्स आर बिकमिंग अनलिमिटेड। जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ रही है वैसे स्कूल्स की ज़रूरत बढ़ रही हैं, हॉस्पिटल्स की ज़रूरत बढ़ रही हैं, राइट, more people need houses, but the land is limited and your wants are becoming unlimited. business ko badhana hai, expansion of business, right, expansion of business, so needs are, what are you seeing, needs are increasing but land is constant, so iske wajah se problem arise ho jati hai land usage mein. इनक्रोचमेंट ऑफ लैंड फॉर कॉम्प्लेक्सेज एट्सेट्रा। इनक्रोचमेंट मतलब आप उस लैंड में इनक्रोच कर रहे हो, जो लिमिटेड लैंड है उसमें कई ज़्यादा लोग हो जा रहे हैं, सो कंजेस्टेड हो जा रहा है, कंजेशन ऑफ लैंड्स। दिस इज़ हैपनिंग मोर इन दी अर्बन एरियाज, क्योंकि क्या हो रहा है, बिग सिटीज़, बिग टाउन्स में लोग शिफ्ट होते हैं फॉर बेटर जॉब्स, बेटर सर्विसेज, बेटर लाइफ स्टाइल, राइट। So because of all this,
अर्बन लैंड तो आपका लिमिटेड रहता है और यहाँ पे लोग इनक्रोच कर देते हैं. दे स्टार्ट बिल्डिंग कॉम्प्लेक्सेस, दे स्टार्ट बिल्डिंग मल्टीप्लेक्स, दे स्टार्ट बिल्डिंग मॉल्स. सो दिस ऑल्सो रिड्यूसेस द क्वालिटी ऑफ लैंड. रैपिड अर्बनाइजेशन, अर्बनाइजेशन इज द फिनोमिनन. वॉट इज अर्बनाइजेशन? अर्बनाइजेशन इज द फिनोमिनन वाई विच मोर पीपल फ्रॉम द रूरल एरियाज माइग्रेट टू द अर्बन एरियाज. सो इसके वजह से भी लैंड की क्वालिटी डिग्रेड हो रही है. लैंड डिग्रेडेशन, लैंड स्लाइड्स एट्सेट्रा. लैंड स्लाइड्स आई विल एक्सप्लेन यू इन द नेक्स्ट अपकमिंग स्लाइड्स. सो दिस आर सम ऑफ द प्रॉब्लम्स. अब जब प्रॉब्लम्स आ गई है तो हमें उन्हें सॉल्व कैसे करना है. फॉर एग्जाम्पल, यू हैव टेकन अ टेस्ट, आपके कम स्कोर्स आए हैं, तो आप वो कम स्कोर को एक प्रॉब्लम मान के बैठ तो नहीं जाओगे. यू विल हैव टू ट्राई एंड फाइंड अ सल्यूशन. सो सिमिलरली कंजर्वेशन स्ट्रैटेजीज आर अ सल्यूशन टू द प्रॉब्लम्स. क्या कह रहे हैं? चेक रेट ऑफ डिग्रेडेशन, जो क्वालिटी ऑफ लैंड गिर रही है उसको हमें कर्ब करना होगा, उसको हमें चेक करना होगा, उसको हमें रिड्यूस करना होगा, राइट? दैट विल हेल्प इम्प्रूव द क्वालिटी ऑफ लैंड. अफॉरेस्टेशन इज ऑपोजिट ऑफ डीफॉरेस्टेशन. डीफॉरेस्टेशन में क्या होता है? यू आर डिडक्टिंग द ट्रीज. डिडक्ट कैसे हो रही है, माइनस कैसे हो रही है? बिकॉज यू आर कटिंग डाउन द ट्रीज, ओके. एंड अफॉरेस्टेशन इज ऑपोजिट ऑफ डीफॉरेस्टेशन. आप प्लांट कर रहे हो ट्रीज को. व्हेन यू प्लांट मोर ट्रीज देन द लैंड क्वालिटी बिकम्स बेटर बिकॉज सॉइल इंटैक्ट हो जाता है, प्लस देर इज ग्रीनरी ऑल अराउंड. लैंड रिक्लेमेशन इज अनदर स्ट्रैटेजी. रेगुलेटेड यूज ऑफ केमिकल फर्टिलाइजर्स एंड पेस्टिसाइड्स. तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं, देखिए एग्रीकल्चर में व्हाट हैपेंस, यू स्टार्ट यूजिंग मोर ऑफ केमिकल्स. जैसे जैसे केमिकल की यूसेज ज़्यादा होती है वैसे वैसे लैंड की क्वालिटी गिर जाती है. बिकॉज दिस स्टार्ट्स अफेक्टिंग द सॉइल क्वालिटी एंड द सॉइल गेट्स वॉश्ड अवे. तो लैंड की क्वालिटी बहुत बेकार हो जाती है. सो वी हैव टू रिड्यूस द यूज़ ऑफ केमिकल ऑब्जेक्ट्स एंड वी हैव टू मूव टूवर्ड्स ऑर्गेनिक मेथड्स. वी शुड ऑल्सो कंट्रोल ओवर ग्रीजिंग. ओवर ग्रीजिंग कब होती है? अब जैसे देखिए, दिस इज़ अ ग्रीनरी. अब यहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स को हमने ग्रीजिंग के लिए, घास चरने के लिए छोड़ दिया है. नाउ व्हाट विल हैपन, वंस इट बिकम्स अनलिमिटेड देन द ग्रीनरी हियर विल डिजअपियर एंड इट विल बिकम अ बैरन लैंड. बैरन लैंड, BARREN. ओके, सो बैरन लैंड विल ऑल्सो बी बैड लैंड. सो वी हैव टू कंट्रोल दिस काइंड ऑफ एक्टिविटीज एज वेल, ओके. एंड दिस विल हेल्प टू कंजर्व द लैंड. सो नाउ वी नो हाउ यूजफुल लैंड इज, बट डू वी नो एनीथिंग अबाउट सॉइल विच वी सी ऑन टॉप ऑफ द लैंड? सो अ क्वेश्चन इज बीइंग आस्क्ड कि हमें लैंड की यूसेज पता चल गई, हमें लैंड के प्रॉब्लम्स पता चल गए, बट नाउ डू वी नो अबाउट सॉइल विच इज़ द टॉप लेयर ऑफ द लैंड? तो ये सॉइल क्या है? देखिए, ये एक थिन लेयर है, इसे हम ग्रीनी मटेरियल भी कहते हैं. ये अर्थ को कवर करता है. इट प्रोवाइड्स अ कवर. इट कैन बी फर्टाइल, इट कैन बी इनफर्टाइल, ओके. जितना ज़्यादा फर्टाइल सॉइल होगा उतनी अच्छी आपकी एग्रीकल्चर होगी, राइट? सो फर्टाइल सॉइल इज़ गुड फॉर एग्रीकल्चर. दिस इज़ वॉट इज सॉइल, एज यू कैन सी इन दिस इमेज. इट इज़ मेड अप ऑफ ऑर्गेनिक मैटर, weathered rocks and minerals. So fill in the blanks ke liye this question is important. If I tell you guys soil is made up of dash dash and dash, then you must answer organic matter, weathered rocks and minerals. In tino cheezon se soil banti hai, and soil can be of various kinds. As I told you, in different parts of the world you will find different kinds of soil. अगर soil fertile होगा तो आपकी agricultural output ज़्यादा होगी. So we must try to make sure that the soil remains fertile and we should see that the soil erosion is controlled. Soil erosion क्या होता है वो भी मैं आपको बताऊँगी, but you have to learn the definition of soil and you should know what it is made up of. फैक्टर्स ऑफ सॉइल फॉर्मेशन, ये सॉइल फॉर्म कैसे होता है? तो देखिए, पेरेंट रॉक, क्लाइमेट, जिस टाइप का क्लाइमेट होगा उसी टाइप की वेदरिंग होगी एंड उस हिसाब से आपका सॉइल फॉर्म होगा. व्हेन वी टॉक अबाउट सॉइल फॉर्मेशन वी मस्ट रिमेंबर व्हाट इज ह्यूमस. ह्यूमस इज बेसिकली एन ऑर्गेनिक मटीरियल दैट इज मेड फ्रॉम डिकेइंग ऑफ प्लांट एंड एनिमल्स. जब प्लांट्स एंड एनिमल्स डिके हो जाते हैं तो एक ऑर्गेनिक मटीरियल मिलता है हमें,
वहाँ पे एक ऑर्गेनिक मटेरियल देखने को मिलता है विच इज़ नोन एज ह्यूमस। ह्यूमस इज़ गुड और बैड फॉर एग्रीकल्चर? गुड और बैड। सो ह्यूमस इज़ वेरी वेरी गुड फॉर एग्रीकल्चर, ओके, एंड दिस अफेक्ट द सॉइल फॉर्मेशन। वॉट इज़ द अदर फैक्टर? टोपोग्राफी। टोपोग्राफी के हिसाब से भी सॉइल की कॉम्पोजिशन वेरी करती है। मैं यहाँ पे आपको एग्जाम्पल दूंगी। कोई एक हिली एरिया है, फॉर एग्जाम्पल दार्जिलिंग। यू ऑल मस्ट हैव बीन टू दार्जिलिंग फॉर सम वेकेशन, राइट? इफ नॉट, डू गो, इट इज़ अ वेरी ब्यूटिफुल प्लेस। तो यहाँ की टोपोग्राफी क्या है? हिली है। तो यहाँ पे ज़्यादातर आप क्या देखोगे? टी की ग्रोथ देखोगे, बिकॉज यहाँ का सॉइल इस चीज़ को इनेबल करता है। बट इफ़ यू टॉक अबाउट पंजाब, दैट इज़ नॉट अ हिल एरिया, दैट इज़ अ प्लेन एरिया। इट्स टोपोग्राफी इज़ प्लेन, इट डज़ नॉट हैव स्टीप स्लोप्स। तो यहाँ पे आप क्या देखोगे? राइस, वीट वगैरह बनाए जाते हैं, बिकॉज द सॉइल इज़ डिफरेंट बेस्ड ऑन द टोपोग्राफी, एंड दैट इज़ वाई क्रॉप्स ग्रोन आर डिफरेंट। ओके, क्रॉप्स ग्रोन आर डिफरेंट। तो जैसा डिफरेंट सॉइल होगा, वैसे ही अलग अलग टाइप के क्रॉप्स ग्रो होंगे। अगर सेम टाइप का सॉइल होता तो कैन यू इमेजिन व्हाट वुड हैपन? आपको कई तरीके के खाने की चीज़ें, पीने की चीज़ें नहीं मिलती। यू वुड बी गेटिंग वन एंड द सेम थिंग, बिकॉज ऑल द प्लेसेस वुड बी प्रोड्यूसिंग वन एंड द सेम थिंग। सो इज़ इट गुड दैट वी हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ सॉइल और नॉट? यू विल हैव टू डिसाइड दिस। ओके, फैक्टर्स ऑफ सॉइल फॉर्मेशन, ऑर्गेनिक मटीरियल। ऑल दिस फैक्टर्स डिफर फ्रॉम प्लेस टू प्लेस। ऑर्गेनिक मटीरियल पे भी सॉइल फॉर्मेशन डिपेंड करता है। तो क्या क्या चीज़ों की बात की हमने? ऑर्गेनिक मटीरियल एक हो गया, एक हो गया टोपोग्राफी, एक हो गया आपका पेरेंट रॉक, एक और जो हमने ह्यूमस विच इज़ बेस्ड ऑन क्लाइमेट। सो ये सारी चीज़ें आपके सॉइल फॉर्मेशन को अफेक्ट करती हैं। वट आर लैंड स्लाइड्स? तो जब मैंने आपको लैंड के बारे में बताया तो बताया कि लैंड की एक प्रॉब्लम है लैंड स्लाइड्स। एज यू कैन सी इन द इमेज, लैंड स्लाइड्स बेसिकली आर क्रैक्स ऑन द लैंड। इसमें क्या होती है? मास मूवमेंट होती है। वॉट डू यू मीन बाई मास मूवमेंट? जब कई सारी लैंड एक साथ नीचे गिर आए। जनरली ये कहाँ पर देखी जाती है? हिली टेरेन्स में। सो अगर क्वेश्चन आता है कि लैंड स्लाइड्स आर मोर कॉमन इन द हिली एरियाज, ट्रू और फॉल्स? सो आंसर विल बी ट्रू। वाई? बिकॉज यहाँ पे स्टीप स्लोप्स होती हैं और लैंड को होल्ड करना ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। जब बहुत हैवी रेनफॉल होती हैं, हैवी रेन्स, तो क्या होता है? ये लैंड कमज़ोर हो जाता है, सॉइल वॉश अवे हो जाता है, और इसके साथ साथ पूरी की पूरी लैंड गिर जाती है। बहुत बार आपने देखा होगा कि कई जगह ट्रैफिक जाम्स हो जाते हैं बिकॉज लैंड स्लाइड्स हैव अकर्ड। एक एग्जाम्पल इसका है पंगी विलेज इन लैंड स्लाइड। दिस इज़ हिमाचल प्रदेश। यहाँ पे एक विलेज में इतनी ज़्यादा लैंड स्लाइड आई थी कि पूरे के पूरे विलेज को वेकेट करना पड़ा था, और सब लोग यहाँ जो रहते थे निकल गए, बिकॉज लॉट ऑफ लाइव्स आर ऑल्सो लॉस्ट ड्यूरिंग लैंड स्लाइड्स। सो वॉट इज़ द डेफिनेशन? मास मूवमेंट, नॉट ओनली मूवमेंट, मास इज़ द इम्पॉर्टेंट वर्ड, इसको मिस मत कीजिएगा, इसी से आपको मार्क्स मिलेंगे। द मास मूवमेंट ऑफ रॉक, डेब्रिस और अर्थ डाउन अ स्लोप इज़ नोन एज लैंड स्लाइड। वॉट इज़ अ लैंड स्लाइड? इट इज़ अ नेचुरल डिज़ास्टर। नेचुरल डिज़ास्टर क्या होते हैं? जो भी इस टाइप की चीज़ें होती हैं, लाइक अर्थक्वेक्स, लैंडस्लाइड्स, वॉलकैनोज, फ्लड्स, दिस आर ऑल नेचुरल डिजास्टर्स कॉज्ड बाय नेचर। ऑल्सो इसको ह्यूमंस इंक्रीज करते हैं, बट मोस्टली दे आर नेचुरल डिजास्टर्स। ओके, दिस इज़ व्हाट यू मीन बाय लैंडस्लाइड। मिटिगेशन मैकेनिज्म, मिटिगेशन मतलब रिडक्शन। लैंडस्लाइड्स को आप कैसे रिड्यूस करोगे या कंट्रोल करोगे? तो हज़ार्ड मैपिंग। हज़ार्ड मैपिंग का मतलब क्या है? यू विल मैप द एरियाज़ जहाँ पे लैंडस्लाइड्स अकर करते हैं फ्रीक्वेंटली। फॉर एग्जांपल, यू आर लिविंग इन अ हिली रीजन। अगर आपका एरिया प्रोन टू लैंडस्लाइड्स है तो क्या करना चाहिए? ये देखना चाहिए कि पहले यहाँ पे लैंडस्लाइड हो चुकी है, तो यहाँ पे हम लोग कम सेटलमेंट्स बनाएंगे। वी विल नॉट कीप ह्यूमन्स हियर बिकॉज ह्यूमन लाइव्स मे बी लॉस्ट। कई लोग मर सकते हैं व्हेन अ लैंडस्लाइड अकर्स। सो दैट इज़ वाई वी विल डू मैपिंग ऑफ द एरियाज टू आइडेंटिफाई कि कौन से एरियाज आर प्रोन टू लैंडस्लाइड्स।
ये जब हमें पता चल जाएगा तो वहाँ पे हम ह्यूमन सेटलमेंट्स को कम रख देंगे। रिटेंशन वॉल्स बनाने चाहिए, ये आप रॉक्स के बना सकते हो, स्टोन से बना सकते हो, ट्री से बना सकते हो, ओके। शेल्टर बेल्ट्स बनते हैं, दैट आई विल टेल यू लेटर। रिटेंशन वॉल से क्या होगा, आपका ये जो लैंड है जब ये गिरेगा तो ये वॉल इसे सपोर्ट देंगी। वेजिटेशन कवर को अगर आप इंक्रीज करोगे तो सॉइल आपका स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, राइट। सॉइल जल्दी से वॉश अवे नहीं होगा, सो आपकी लैंड बच जाएगी। सरफेस ड्रेनेज कंट्रोल भी एक मिटिगेशन मैकेनिज्म है फॉर रिडक्शन ऑफ लैंडस्लाइड्स। सो दिस आर सम ऑफ द वेज बाई विच वी कैन कंट्रोल लैंडस्लाइड्स। एज आर पॉपुलेशन इज ग्रोइंग डे बाई डे, सो ओवर यूज ऑफ लैंड हैज़ लेड टू सॉइल डिग्रेडेशन। वॉट पॉपुलेशन इज ग्रोइंग, सो वी कैन आस्क यू अ क्वेश्चन दैट वॉट आर द प्रॉब्लम्स ऑफ राइजिंग पॉपुलेशन। सो यू कैन से सॉइल डिग्रेडेशन, यू कैन से सॉइल इरोजन, यू कैन से डिफॉरेस्टेशन, यू कैन से ओवर ग्रीजिंग, यू कैन से अर्बनाइजेशन। ये सारी प्रॉब्लम्स हैं इंक्रीज इन पॉपुलेशन के, ओके। एंड विथ ऑल ऑफ दिस लैंड क्वालिटी ऑब्वियसली डिटेरियोरेट हो रही है या फिर गिर रही है। मेथड्स ऑफ सॉइल कंजर्वेशन, अब हमने सॉइल की बात की, सो हम लोग सॉइल को कैसे कंजर्व करेंगे। एक प्रोसेस होता है सॉइल इरोजन, इरोजन मतलब वॉश अवे या फिर इरोड अवे, राइट। तो जब ये इरोड हो जाते हैं मतलब सॉइल चला जाता है, बेयर हो जाती है आपकी लैंड बिकॉज देर इज नो सॉइल। सो वॉट डू वी नीड टू डू, वी नीड टू कंजर्व आर सॉइल। वन प्रोसेस इज मल्चिंग। अब जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो पाइप, स्ट्रॉज काइंड ऑफ थिंग्स, पाइप्स स्ट्रॉज, इससे कवर कर देते हैं बैरन लैंड को ताकि प्लांट्स के बीच में जब ये रहेंगे तो सॉइल मॉइस्चर रिटेन रहेगा और इससे हमारा सॉइल कंजर्व रहेगा। सो विच इज़ द प्रोसेस दैट मेंटेन्स सॉइल मॉइस्चर और दैट हेल्प्स टू रिटेन सॉइल मॉइस्चर। सो द करेक्ट आंसर इज मल्चिंग। वट आर द अदर मेथड्स ऑफ सॉइल कंजर्वेशन, काउंटूर बैरियर्स। अब देखिए हिल स्लोप्स में क्या किया है, काउंटूर्स बना दिए हैं एंड इसमें से वाटर कलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे हम लोग स्टोन्स वगैरह लगा देंगे ताकि हमारा सॉइल जल्दी से वॉश अवे नहीं हो। वट आर द अदर मेथड्स, रॉक डैम। डैम क्या होता है, डैम इज़ बिल्ट इन एरियाज वेयर देर आर रिवर्स। आपने सुना होगा भाकरा नंगल डैम, ओके। सो ये आपके सतलज पे है या ब्यास पे है, इस टाइप के डैम्स जो होते हैं ये बिल्ड होते हैं रिवर्स पे ताकि जब रिवर्स की फ्लो बहुत ज़्यादा हो, पानी बहुत ज़्यादा बढ़ जाए। सो व्हाट हैपन्स, फॉर एग्जांपल देर इज़ टू मच रेनफॉल, तो वाटर की अवेलेबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी रिवर में, इससे क्या हो जाएगा, फ्लड के रिस्क हो जाएंगे। सो हम लोग ये डैम्स बना देते हैं ताकि ये वाटर जल्दी तर हमारे एरियाज़ में नहीं आए, ह्यूमन सेटलमेंट्स में नहीं आए और यहीं पे रुक जाए। सो रॉक डैम्स कैन बी बिल्ट ऑल्सो, विथ रॉक्स ऑल्सो वी कैन बिल्ड सम डैम सो दैट सॉइल इज़ कंजर्व्ड। अब जैसे आप यहाँ पे देखिए इधर ग्रीनरी है तो यहाँ पे सॉइल होगा। अगर ये पानी यहाँ डायरेक्टली रश करता और ये रॉक डैम नहीं रहती तो ये सॉइल बहुत इजीली वॉश अवे हो जाता, बट नाउ दिस रॉक्स विल एक्ट एज अ बैरियर। सो यहाँ का सॉइल क्या रहेगा, इंटैक्ट रहेगा। जब सॉइल इंटैक्ट रहेगा तो आपका लैंड भी बेटर रहेगा, राइट। वॉट आर अदर मेथड्स, टेरेस फार्मिंग। टेरेस फार्मिंग्स को हम स्टीप स्लोप्स में करते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाएगा हिल एरियाज में वॉट इज़ द मेथड ऑफ सॉइल कंजर्वेशन, सो टेरेस फार्मिंग इज़ द करेक्ट आइडिया। देखिए टेरेस टाइप हम लोग बता देते हैं, बना देते हैं ब्रेक्स में एंड यहाँ पे हम लोग क्रॉप्स ग्रो करते हैं। इससे क्या होता है, सॉइल इरोजन रुक जाता है या फिर प्रिवेंट करते हैं हम लोग, रिड्यूस करते हैं सॉइल के इरोजन को। सो दिस इज़ ऑल्सो वन मेथड ऑफ सॉइल कंजर्वेशन। इंटर क्रॉपिंग, इंटर कास्ट, ओके। यू मस्ट हैव हर्ड इंटर कास्ट, इंटर मतलब डिफरेंट। सो इज़ इंटर क्रॉपिंग ग्रोइंग ऑफ सेम क्रॉप्स और डिफरेंट क्रॉप्स, द करेक्ट आंसर इज डिफरेंट क्रॉप्स। यहाँ पे क्या होता है, डिफरेंट क्रॉप्स, जैसे देखिए ऑल्टरनेट लाइन्स बना देते हैं और इसमें डिफरेंट डिफरेंट क्रॉप्स ग्रो करते हैं। किसी सीजन में कोई क्रॉप ग्रो कर दिया, किसी और टाइम पे दूसरा क्रॉप ग्रो कर दिया, इससे क्या रहता है, सॉइल हमारा इंटैक्ट रहता है एंड रेन कैन नॉट वॉश द सॉइल अवे ईजिली। सो दिस इज वॉट इज़ नोन एज इंटर क्रॉपिंग। नाउ कमिंग टू काउंटूर प्लाउइंग, वॉट इज़ काउंटूर प्लाउइंग। देखिए यहाँ पे हमने काउंटूर्स बना दिए हैं एंड दिस एक्ट एज नेचुरल बैरियर
इससे वाटर क्या होता है, इट फ्लोज डाउन द स्लोप एंड ये सॉइल को वॉश अवे नहीं करती है, बट ये पानी नीचे की तरफ गिर जाता है. सो दिस इज़ नोन एज काउंटर प्लाउइंग. एंड इसमें क्या होते हैं, पैरेलल लाइंस बिल्डअप होती हैं. शेल्टर बेल्ट्स, अब देखिए यहाँ पे आपको ट्रीज़ दिख रहे हैं एज शेल्टर बेल्ट्स. बेसिकली इसमें क्या होता है, प्लांट मोर ट्रीज़. ये हम लोग कहाँ पे करते हैं, ड्राई जगह में करते हैं, ड्राई रीजन्स में, कोस्ट वाले रीजन्स में, जहाँ पे विंड कैपेसिटी बहुत हाई हो. विंड का फोर्स बहुत हाई होगा तो क्या होगा, सॉइल जल्दी से वॉश अवे हो जाएगा. तो इसको चेक करने के लिए वी बिल्ड अ लॉट ऑफ वी प्लांट अ लॉट ऑफ ट्रीज सो दैट द विंड फोर्स इज रिड्यूस्ड बिकॉज ऑफ द हैपनिंग ऑफ ट्रीज. ओके, एंड दिस विल हेल्प टू प्रोटेक्ट द सॉइल कवर फ्रॉम बीइंग डिस्ट्रॉयड. सो दिस इज ऑल्सो अनदर मेथड ऑफ सॉइल कंजर्वेशन. Now we have discussed about land and soil. Now we will talk about water. In the resource chapter, I have already discussed water. फिर भी मैं आपको बताती हूँ, ये बहुत ही important, जल एक बहुत ही important natural resource है. Natural because it is available freely from nature. Resource because it is of use to mankind. Vital because there is no life without water. And renewable का मतलब क्या होता है, इसे हम renew कर सकते हैं. क्वांटिटी आपकी सेम रहेगी बट ये सर्कल में रहेगा. दिस इज़ बिकॉज ऑफ वाटर साइकिल विच वी विल लर्न लेटर. वाटर कितने पोर्शन ऑफ अर्थ सर्फेस को कवर करता है, 3/4. ओके, दैट इज़ वाई वी आर नोन एज वाटर प्लानट. अगर आप मून या फिर बाहर स्पेस से अर्थ के स्ट्रक्चर को देखोगे तो यह आपको ब्लू इन कलर नज़र आएगा. वाई? बिकॉज मोस्ट ऑफ द अर्थ इज़ कवर्ड ऑफ वाटर. सो डिड यू नो दिस फैक्ट? डिड यू नो कि अगर आप मून से अर्थ को देखोगे सो इट विल अपियर ब्लू इन कलर? यू शुड नो बिकॉज यू हैव स्टडीड इट इन योर लोअर क्लासेज NCERTs. वी आर नोन एज द वाटर प्लानट, स्टिल देर इज़ वाटर शॉर्टेज. ऐसा कैसे हो सकता है? दिस इज़ बिकॉज जो ज़्यादा पानी है दैट इज़ मेनली फाउंड इन द ओशंस एंड इट इज़ सलाइन इन नेचर. सलाइन मतलब इसकी सॉल्ट की कंटेंट बहुत ज़्यादा है. अगर आपके पानी में सॉल्ट की कंटेंट बहुत ज़्यादा होगी सो वॉट विल हैपन, यू विल नॉट बी एबल टू ड्रिंक दैट वाटर, राइट? सो दैट इज़ वाई देर इज़ वाटर शॉर्टेज. ओके, वेरी लिटिल वाटर आउट ऑफ दिस वाटर इज़ अवेलेबल फॉर ह्यूमन यूज़. एंड फर्स्ट लाइफ कहाँ से शुरू हुई थी? वो ओशन से ही शुरू हुई थी, अराउंड 3.5 billion years ago. सो दिस इज़ अबाउट वाटर. टुडे ओशंस दे कवर 2/3 ऑफ द अर्थ सर्फेस. ओके, ओशन वाटर इज सलाइन, मतलब इसका सॉल्ट की क्वान्टिटी ज़्यादा है एंड इट इज़ अनफिट फॉर ड्रिंकिंग. सो इफ आई आस्क यू वाई इज़ ओशन वाटर अनफिट फॉर ड्रिंकिंग, देन यू नीड टू टेल मी बिकॉज ओशन वाटर हैज़ हाई सैलिनिटी. और यू कैन टेल मी ओशन वाटर इज सलाइन इन नेचर, हैविंग गुड और हाई सॉल्ट कंटेंट. दैट इज़ वाई ह्यूमन बींग्स कैन नॉट कंज्यूम इट, अदरवाइज दे विल फेस लॉट ऑफ हेल्थ इशूज एंड माइट ऑल्सो डाई. ओनली 2.7% ऑफ दिस इज अवेलेबल एज फ्रेश वाटर. फ्रेश वाटर हमें कितना मिलता है? ओनली 2.7%. 70% इसका भी कहाँ पाया जाता है? आइस शीट्स और ग्लेशियर्स में. अब आप आइस शीट में जाकर के पानी ला पाओगे? नहीं ला पाओगे. अंटार्कटिका, ग्रीनलैंड, माउंटेन रीजन, जहाँ पे पॉपुलेशन बहुत कम है और इनएक्सेसिबल है. इनएक्सेसिबल, देखिए व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ दिस? व्हाट आर इनएक्सेसिबल एरियाज? वेयर वी कैनॉट गो ईजिली. ओके, वेयर वी कैनॉट गो ईजिली. सो इन एक्सेसिबल एरियाज आर अंटार्कटिका, ग्रीनलैंड, एरियाज वेयर देर आर आइस शीट्स, माउंटेन रीजन्स. तो यहाँ पे मोस्ट ऑफ द वाटर इज फाउंड बट अगेन इट इज़ नॉट देयर फॉर ह्यूमन यूज. सिर्फ 1% ऑफ दिस वाटर हमारे लिए है और जो कि पीने के लिए फिट है. सो दैट इज़ वाई ह्यूमन बींग्स हैव टू कंजर्व वाटर. वाई शुड वी कंजर्व वाटर? बिकॉज वेरी लेस वाटर इज अवेलेबल फॉर ह्यूमन यूसेज एंड इज़ फिट फॉर ड्रिंकिंग. सो वी कैन से दैट फ्रेश वाटर इज़ द मोस्ट प्रीशियस सब्सटेंस ऑन अर्थ. अगर पानी नहीं मिलेगा तो आप थर्स्ट से यू कैन लूज योर लाइफ ऑल्सो. सो कैन वी से दैट वाटर इज़ द मोस्ट प्रेशियस एलिमेंट? कैन वी से दैट एयर इज़ द मोस्ट प्रेशियस रिसोर्स? येस वी कैन, बिकॉज वी रिक्वायर दिस फॉर आर सर्वाइवल.
टोटल वॉल्यूम ऑफ वाटर रिमेन्स कॉन्स्टेंट. अगर आपको बोला जाएगा द टोटल वॉल्यूम ऑफ वाटर ऑन अर्थ कैन बी इंक्रीज्ड और डिक्रीज, ट्रू और फॉल्स, द आंसर विल बी फॉल्स. टोटल क्वांटिटी हमेशा सेम रहेगी, इज जस्ट दैट समटाइम्स इट विल बी इन द ओशियंस, समटाइम्स इट विल बी इन द एटमोसफेयर, समटाइम्स इट विल बी एज द क्लाउड्स इन द एटमोसफेयर, समटाइम्स इट विल फॉल एज रेनफॉल, राइट? सो दिस इज ऑल अबाउट द वाटर साइकिल. लेट्स सी द वाटर साइकिल. वाटर रिमेन्स कॉन्स्टेंट बिकॉज ऑफ वाटर साइकिल. इट इज द प्रोसेस ऑफ इवापोरेशन, प्रेसिपिटेशन एंड रन ऑफ. ठीक है, तो थ्री प्रोसेसेस होती हैं वाटर साइकिल में, बताती हूँ अभी मैं आपको. एवापोरेशन, कंडेंसेशन एंड प्रेसिपिटेशन. ओके, प्रेसिपिटेशन. सो यू हैव टू लर्न द स्पेलिंग्स गाइस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. वाटर साइकिल कंसिस्ट ऑफ थ्री स्टेप्स. अब देखिए क्या होता है. व्हेन देयर इज सन दैट इज शाइनिंग, तो इस सन की किरणों से, सूरज की किरणों से क्या होता है, ओशन का जो पानी है वो बहुत गर्म हो जाता है. ठीक है, अगर आप घर पे वाटर को बॉयल करोगे तो आप देखोगे कि उसमें से वेपर निकलती है. सिमिलरली व्हेन दिस हैपेंस द वाटर बिकम्स वाटर वेपर. सो वाटर चेंजेस इनटू वाटर वेपर अंडर द प्रोसेस ऑफ इवापोरेशन. तो देखिए ये इवापोरेशन वाला प्रोसेस है. अब यहाँ पे आपके क्लाउड्स बन जाते हैं. दिस इज द प्रोसेस ऑफ कंडेंसेशन. जब ये वाटर बहुत हैवी हो जाता है, इट बिकम्स क्लाउड्स. एंड व्हेन दिस बिकम वेरी हैवी, दे टर्न ब्लैक इन कलर एज यू कैन सी हियर, एंड दे फॉल एज रेन, स्नो, हेल, शीट, वॉट एवर इट इज. दिस प्रोसेस इज नोन एज प्रेसिपिटेशन. और इसके बाद ये लोग फिर से, ये पानी जो है फिर से ओशन में आ जाता है. तो इस तरीके से वाटर हमेशा सर्क्यूलेशन में रहता है ऑन अर्थ. वाटर इज ऑलवेज ऑन सर्क्यूलेशन ऑफ ऑन अर्थ, एंड दैट इज वाई इट इज मूविंग इन द फॉर्म ऑफ वाटर साइकिल थ्रू द प्रोसेस ऑफ इवापोरेशन. इवापोरेशन इज द टर्निंग ऑफ वाटर इन टू वाटर वेपर. कंडेंसेशन इज द फॉर्मेशन ऑफ वाटर वेपर इन टू क्लाउड्स. प्रेसिपिटेशन इज वेन द क्लाउड्स बिकम हैवी, दे फॉल टू अर्थ इन द फॉर्म ऑफ रेन, वाटर और स्नो. देन दैट प्रोसेस इज नोन एज प्रेसिपिटेशन. दिस आर ऑल पार्ट ऑफ योर वाटर साइकिल. ये डायग्राम इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. आप इसे प्रैक्टिस कर लीजिएगा. इफ देर इज एनी क्वेश्चन, यू मस्ट यूज दिस डायग्राम. What are the uses of water? Water can be used for drinking. Water can be used for washing. Water can be used for bathing. Water can be used for washing your utensils, etc. Water can be used for agriculture, for generating electricity, and in industries also, for making, for watering plants, etc. Okay, so there are lot of uses of water. नाउ प्रॉब्लम्स ऑफ वाटर अवेलेबिलिटी. बहुत सारे देश ऐसे हैं, बहुत सारे कॉन्टिनेंट्स ऐसे हैं जहाँ पे प्रॉब्लम ऑफ वाटर रहती है. ये इंडिया कहाँ पे है, कैन यू सी ऑन दिस मैप? सो दिस इज बेसिकली इंडिया. ओके, दिस इज इंडिया. मोस्ट ऑफ अफ्रीका, वेस्ट एशिया, साउथ एशिया, पार्ट ऑफ वेस्टर्न यूएसए, मेक्सिको, पार्ट्स ऑफ साउथ अमेरिका एंड एंटायर ऑस्ट्रेलिया, दे फेस वाटर शॉर्टेज. तो इससे हमें क्या पता चलता है, दैट दिस आर द प्लेसेस फेसिंग वाटर क्रंच एंड वी मस्ट कंजर्व वाटर सो दैट इट इज़ अवेलेबल फॉर एवरीबडी. इफ़ यू गो टू रूरल एरियाज, इफ़ यू गो टू राजस्थान, यू विल सी पीपल कैरिंग पॉट्स ऑन देयर हेड्स. दे गो टू ब्रिंग वाटर फ्रॉम फार अवे प्लेसेस. सो इट मेक्स द लाइफ वेरी डिफिकल्ट. दिस प्रॉब्लम्स ऑफ वाटर अवेलेबिलिटी शुड बी डेल्ट इन बाई ह्यूमन्स एंड वी मस्ट इंश्योर दैट वी आर एबल टू कंजर्व द वाटर दैट वी हैव. हाउ कैन वी सॉल्व दिस प्रॉब्लम एंड हाउ कैन वी नॉट पल्यूट वाटर? तो देखिए पहले मैं आपको एक एग्जाम्पल बताऊँगी. एक सिटी है अमरेली सिटी, ये गुजरात के सौराष्ट्र रीजन की सिटी है. ठीक है, अभी मैंने आपको बताया था कि वाटर इज़ अ फ्री रिसोर्स क्योंकि ये नेचर से मिलता है. बट यू विल बी सरप्राइज वेन आई टेल यू कि अमरेली सिटी में एक वाटर मार्केट लगता है. वॉट इज़ अ मार्केट? मार्केट इज़ वेर यू गो टू बाय और सेल गुड्स. तो सिमिलरली वाटर के लिए यहाँ पे एक मार्केट लग रही है और यहाँ पे लोग अपने कंजम्पशन के लिए पानी को परचेज करते हैं. इतनी शॉर्टेज है पानी की. सो दिस इज़ द स्टेट ऑफ इंडिया
and other places also. So that is why it is very, very important for you kids to understand that you must not waste water. When you are using water for washing your face, you must turn the tap, you must close down the tap, okay? You must use bare minimum. You should reduce your bathing time period, okay? So in this ways, you should make small attempts in conserving water. Chennai, Bengaluru, Delhi, Hyderabad, all of these places are facing shortage of water. Or 2040 tak aisa kaha ja raha hai ki if we consume water at this pace and at this speed, then there might not be any drinking water for almost entire Indian population. So this is the kind of water crisis and we must aim at solving it. How can we solve it? Dekhiye. जो इंडस्ट्रीज़ के वेस्ट्स होते हैं, एग्रीकल्चर एरियाज़ के जो वेस्ट होते हैं, इसे हम डायरेक्टली रिवर्स वगैरह में फ़्लो होने दे रहे हैं. आज आप अगर गंगा यमुना की हालत देखोगे तो ये वन ऑफ़ द मोस्ट पॉपुलेटेड पोल्यूटेड रिवर्स ऑफ द वर्ल्ड कहलाती हैं, बिकॉज पीपल आर वॉशिंग देयर क्लोथ्स इन दैट, इंडस्ट्रीज़ आर डिस्चार्जिंग वेस्ट्स इन दैट. सो वी मस्ट स्टॉप ऑल दिस सो दैट द वाटर बॉडीज़ आर क्लीन. नेक्स्ट इज़ इंडस्ट्रीज से नाइट्रेट्स, मेटल्स, पेस्टिसाइड्स जो पानी में जा रहे हैं, ये पानी को हार्मफुल बना देते हैं. इससे क्या होता है, ह्यूमन बीइंग्स को तो प्रॉब्लम होती ही है, बाकी हमारी जो एक्वाटिक लाइफ है, जो फिशेस वगैरह हैं वाटर बॉडीज़ में, ये भी डाई हो जाती हैं. जस्ट एज दे कंज्यूम प्लास्टिक यूसेज जो कि अब बैन हो गया है, ये डाई हो जाती हैं. सो दैट इज़ वाई वी मस्ट इंश्योर दैट वी आर कीपिंग आर वाटर क्लीन. अफॉरेस्टेशन, अगर हम ज़्यादा ट्रीज़ को प्लांट करेंगे, सो वॉट विल हैपन, हमारी अंडरग्राउंड वाटर कैपेसिटी इंक्रीज हो जाएगी. सो दिस विल ऑल्सो हेल्प टू कंजर्व वाटर. रेन वाटर हार्वेस्टिंग इज़ अनदर मेथड. ये इस डायग्राम पे देखिए, रेन जब आती है तो वॉट डू वी डू, इफ़ वी डोंट कलेक्ट द वाटर वॉट विल हैपन, वो वाटर बस वॉश होकर के वेस्ट हो जाता है, राइट? बट इफ़ इन आर होम वी मेक स्ट्रक्चर्स फॉर हार्वेस्टिंग, वॉट विल हैपन, रेन वाटर विल फ्लो इन टू वन टैंक एंड देन इट विल एंटर आर ग्राउंड टैंक. लेटर वेन वी नीड इट वी कैन यूज इट. सो रेन वाटर हार्वेस्टिंग इज़ डन वेरी इफेक्टिवली इन स्टेट्स लाइक तमिलनाडु. यूज ऑफ स्प्रिंकलर्स, ड्रिप और ट्रिकल इरीगेशन. ये फोटो में देखिए, यहाँ पर क्या होगा कि हम लोग स्प्रिंकल करेंगे पानी को उन जगह में जहाँ पर इट इज़ रिक्वायर्ड. दिस विल हेल्प टू रिड्यूस वेस्टेज ऑफ वाटर. अगर एग्रीकल्चर में हम इरीगेशन विदाउट स्प्रिंकलर्स करेंगे तो वी विल वेस्ट अ लॉट ऑफ वाटर. सो वी शुड यूज़ दोज मेथड्स दैट हेल्प टू कंजर्व और सेव वाटर, एंड वन ऑफ दैट इज़ दिस. तो अब वाटर के बारे में भी हमने डिस्कस कर लिया. नाउ वील टॉक अबाउट नेचुरल वेजिटेशन एंड वाइल्ड लाइफ. नेचुरल वेजिटेशन इज़ बेसिकली प्लांट्स एंड वाइल्ड लाइफ आर एनिमल्स. यू कैन सी अ वेरी सैड एंड स्कैरी पिक्चर ऑफ अ डियर हियर. अब ये लोग क्या करते हैं, हंटर्स जो होते हैं, ये लोग इनके हॉर्न्स के लिए, एंटीलॉप्स जिसे कहते हैं, इन सारी चीज़ों को बेचने के लिए, ट्रेड करने के लिए, मीट के लिए, बहुत सारे एनिमल्स को हम लोग हंट करते हैं. एलिफेंट के टस्क के लिए, आइवरी के लिए, बहुत सारे एनिमल्स के लेदर के लिए, फॉर मेकिंग बैग्स एट्सेट्रा. वी आर शूटिंग डाउन एंड हंटिंग डाउन एनिमल्स विच इज़ वेरी बैड बिकॉज वी आर हार्मिंग आर वाइल्ड लाइफ. वेजिटेशन एंड वाइल्ड लाइफ आर वैल्यूएबल रिसोर्सेज. वेजिटेशन नहीं रहेगी और एनिमल्स नहीं रहेंगे तो हम भी नहीं रहेंगे. प्लांट्स एंड एनिमल्स इफ़ दे आर नॉट देयर, ह्यूमन बींग्स कैन नॉट बी देयर. और ये कहाँ पे पाए जाते हैं, जो भी बायोस्फीयर वाली रीजन है वहाँ पे आपको नेचुरल वेजिटेशन एंड वाइल्ड लाइफ मिलेंगे. सो इफ देयर इज़ अ क्वेश्चन, नेचुरल वेजिटेशन एंड वाइल्ड लाइफ दे एग्जिस्ट इन बायोस्फीयर, एटमोसफियर, ट्रोपोस्फियर, स्ट्राटोस्फियर, लिथोस्फियर. व्हाट इज़ द करेक्ट आंसर? करेक्ट आंसर इज बायोस्फियर. बायो बेसिकली मीन्स लाइफ एंड ऑल लिविंग बींग्स आर फाउंड इन बायोस्फियर. और इनको जो सपोर्ट करता है, लाइफ सपोर्टिंग सिस्टम जो है, उसको हम इकोसिस्टम कहते हैं. सो दिस इज़ वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट. बायोस्फियर इज़ द नैरो जोन बिटवीन लिथोस्फियर विच इज़ लैंड, ओके, लिथोस्फियर लैंड, हाइड्रो मतलब वाटर एंड एटमॉस्फेयर मतलब एयर. इन तीनों के बीच जो जोन है, बहुत ही नैरो जोन है, विच इज़ नोन एज बायोस्फियर. इन द बायोस्फियर लिविंग ऑर्गेनिजम्स आर डिपेंडेंट ऑन ईच अदर. प्लांट्स आर ऑल्सो डिपेंडेंट ऑन ह्यूमन्स, कार्बन डाइऑक्साइड एंड ऑक्सीजन, राइट? ह्यूमन्स आर ऑल्सो डिपेंडेंट ऑन एनिमल्स. ये पूरा एक सर्कल है, ठीक है? दे आर ऑल्सो डिपेंडेंट ऑन दिस, इट इज़ अ राउंड सर्कल.
जो हमारी फूड चेन है, जो हमारी फूड वेब है, ये सारी बिकॉज ऑफ प्लांट्स, ह्यूमंस एंड एनिमल्स एग्जिस्ट करती है. सो वी मस्ट इंश्योर दैट दे डोंट डाई आउट, एंड दिस लाइफ सपोर्टिंग सिस्टम वेयर बाई वी सपोर्ट ईच अदर फॉर सर्वाइवल इज़ नोन एज एन इको सिस्टम. अगर एक भी चीज़ इससे से एक्सटिंक्ट हो गई या फिर नहीं रही दुनिया में, तो हमारी पूरी साइकिल विल गेट डिस्ट्रॉयड और डिस्टर्ब्ड. ओके, सो वी हैव टू टेक केयर ऑफ आर वेजिटेशन एंड वाइल्ड लाइफ. वॉट आर द यूजेस? प्लांट्स प्रोवाइड अस ऑक्सीजन, ऑक्सीजन वी नीड टू ब्रीद. वॉट डू वी गिव आउट इन रिटर्न? कार्बन डाइऑक्साइड, राइट? टिम्बर ऑल्सो इज प्रोवाइडेड. वी बिल्ड फर्नीचर, वी बिल्ड हाउसेज एट्सेट्रा बिकॉज ऑफ टिम्बर. प्लांट्स ऑल्सो हेल्प टू प्रोटेक्ट आर सॉइल. एज आई टोल्ड यू, सॉइल इरोजन होता है, बट अगर प्लांट्स रहेंगे तो सॉइल इरोजन कम हो जाता है. इट प्रोवाइड्स अस फ्रूट्स, इट प्रोवाइड्स अस वेजिटेबल्स. लैटेक्स इज अ टाइप ऑफ रबर. ओके, क्रिकेट बैट्स आर मेड आउट ऑफ इट. सो ऑल ऑफ दिस ऑल्सो यू नीड टू नो. इट प्रोवाइड्स अस वेरियस काइंड ऑफ ऑयल, मेडिसिन एट्सेट्रा. सो दिस आर सम ऑफ द यूजेज ऑफ प्लांट्स. डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेजिटेशन. अब देखिए, हर जगह वेजिटेशन सेम नहीं रहेगा. जहाँ पे बहुत ज़्यादा रेनफॉल हो रही है, वहाँ देखिए कितनी हरी भरी ट्रीज़ हमें दिख रही है, बिकॉज मोर रेनफॉल इज़ फेवरेबल फॉर द ग्रोथ ऑफ वेजिटेशन. अब ये डेजर्ट एरिया है, यहाँ पे हमें क्या दिख रहा है? थॉर्न वाले कुछ दिख रहे हैं और कोई प्लांट्स नहीं दिख रहा है. और ये टेम्परेट ग्रासलैंड्स है जहाँ पे थोड़ी सी मीडियम रेनफॉल होती है, तो यहाँ हमें शॉर्ट ट्रीज़ वगैरह देखने को मिलेंगी. सो लेट्स रीड अबाउट ईच वन ऑफ दिस. टेम्परेचर एंड मॉइस्चर दे अफेक्ट द ग्रोथ ऑफ वेजिटेशन. जहाँ पे बहुत ज़्यादा हैवी रेनफॉल एरियाज़ हैं, वी विल हैव मोर ऑफ ट्रीज एंड फॉरेस्ट. सो दिस इज़ नोन एज ट्रॉपिकल एरियाज़. इंडिया इज़ अ ट्रॉपिकल कंट्री. वॉट इज ट्रॉपिकल? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर एंड ट्रॉपिक ऑफ केप्रिकॉर्न. ओके, एंड ट्रॉपिक ऑफ केप्रिकॉर्न के बीच जो भी कंट्रीज आती हैं उन्हें ट्रॉपिकल नेशंस कहते हैं. ये वाले जो रीजन्स हैं, यहाँ पे रेनफॉल अच्छी होती है और इनका क्लाइमेट भी अच्छा रहता है. सो देर आर मोर ट्रीज, मोर वाइल्ड लाइफ, मोर नेचुरल वेजिटेशन. मॉडरेट रेनफॉल एरियाज़ में आपको ग्रासलैंड्स देखने को मिलेंगे, एंड ड्राई एरियाज़ विल हैव थॉर्न काइंड ऑफ प्लांट्स सच एज कैक्टस. अब ये पूछा जा रहा है, ड्राई एरियाज़ में प्लांट्स के डीप रूट्स और थॉर्नी टाइप के लीव्स क्यों होती हैं? तो देखिए, डेजर्ट में एज यू नो कि वाटर शॉर्टेज है, तो अगर इस टाइप की अडैप्टेबिलिटी नहीं होगी तो प्लांट्स विल डाई, क्योंकि प्लांट्स ऑल्सो रिक्वायर वाटर, राइट? सो यहाँ पे इनके डीप रूट्स होते हैं, थॉर्नी लीव्स होती हैं, सो दैट मॉइस्चर जो कि पानी है इसका लॉस रिड्यूस हो जाए थ्रू द प्रोसेस ऑफ ट्रांसपिरेशन. ऑल्सो दिस काइंड ऑफ कोटिंग हेल्प्स देम टू स्टोर वाटर फॉर लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम. तो इससे क्या होता है, इनकी वाटर लॉस कम होती है, दैट इज़ वाई दे आर एबल टू सर्वाइव. तुंद्रा वेजिटेशन किसे कहते हैं? तुंद्रा, जैसे कि ट्रॉपिकल है वैसे ही एक तुंद्रा रीजन होता है. ये जो आपके बहुत कोल्ड रीजन्स होते हैं, एक्सट्रीमली कोल्ड रीजन्स सच एज पोलर एरियाज, ओके, आर्कटिक अंटार्कटिक, यहाँ पे आपको मॉसेस एंड लिचन्स टाइप के प्लांट्स देखने को मिलेंगे. दिस इज़ द वेजिटेशन दैट एग्जिस्ट एंड दिस इज़ नोन एज तुंद्रा वेजिटेशन. सो तुंद्रा वेजिटेशन इज़ फाउंड इन कोल्ड एरियाज, डेजर्ट एरियाज, वेरी वेरी कोल्ड एरियाज और ड्राई एरियाज. सो इट इज़ कोल्ड एरियाज, वेरी वेरी कोल्ड एरियाज. ओके, अब टॉकिंग अबाउट वाइल्ड लाइफ, एनिमल्स की क्या यूसेज होती है, हमें क्यों कंजर्व करना चाहिए? क्योंकि हमें मीट मिलता है, हमें डेयरी प्रोडक्ट्स लाइक मिल्क, घी, चीज़, बटर, ऑल ऑफ दिस वी गेट. दे ऑल्सो गिव अस वुल, इससे हम लोग शॉल्स वगैरह बना लेते हैं. They provide us with honey. They help in pollination. They decompose. They act as scavengers. What is decomposition? जो भी अर्थ पे वेस्ट रहता है इसको ये लोग च्यू कर लेते हैं. बैक्टीरिया, फंगस, ये सब क्या हमारे वर्ल्ड के लिए ज़रूरी है? येस, बिकॉज दे एक्ट एज डिकम्पोजर्स. दे क्लीन अवे द वेस्ट फ्रॉम द एनवायरमेंट. स्कैवेंजर्स क्या होते हैं? जो डेड एनिमल्स या डेड बींग्स पे फीड करते हैं, ठीक है? इफ़ यू आर ईटिंग डेड बींग्स देन इट इज़ अ स्कैवेंजर. फॉर एग्जाम्पल वल्चर. पॉपुलेशन इज़ ग्रोइंग डे बाई डे, तो वेजिटेशन को हम लोग क्लियर कर रहे हैं, क्योंकि वेजिटेशन क्लियर नहीं करेंगे तो हाउसेस कैसे बनाएंगे, बिजनेसेस कैसे चलेंगे, हाउ विल वी सेट अप इंडस्ट्रीज. सो वॉट वी आर डूइंग विथ राइज इन पॉपुलेशन, वी आर कटिंग अवे द वेजिटेशन. ट्री एरियाज आर बिकमिंग मल्टीप्लेक्स एरियाज. So this is leading to a decline, that is decrease in vegetation, and as vegetation decreases, wildlife will also decrease, because lot of wildlife they depend on plants for their food. जैसा कि हमने grazing में देखा था,
What are the reasons? Growth of population has led to decline in natural vegetation. Cutting down of trees is another reason. Soil erosion has also caused decline in natural vegetation. Construction activities have led to decline in natural vegetation. Apart from this, what are the reasons for decline in wildlife? एनिमल की पॉपुलेशन कैसे डिक्रीज हो रही है? हम उन्हें हंट कर दे रहे हैं. वी आर डूइंग इलीगल ट्रेड ऑफ देयर हाइड्स, देयर स्किन, टीथ एट्सेट्रा, एंड वी आर सेलिंग देम एट हाई प्राइसेस एंड ट्राइंग टू अर्न प्रॉफिट्स. वी आर मेकिंग प्रोडक्ट्स ऑफ एनिमल्स, राइट? सो दिस इज लीडिंग टू इलीगल ट्रेड एंड रिडक्शन इन देयर पॉपुलेशन. फॉर एग्जाम्पल, टाइगर आप देखोगे, इंडिया हैज़ द लार्जेस्ट पॉपुलेशन ऑफ टाइगर इन द वर्ल्ड. बट इवन नाउ इफ यू सी, द पॉपुलेशन इन द वर्ल्ड ऑफ टाइगर हैज़ फॉलन डाउन ड्रास्टिकली. तो अब हम इन्हें कंजर्व कर रहे हैं. एक्सटिंक्शन ऑफ वेरियस एनिमल्स, फॉर एग्जाम्पल डायनासोर्स. अब जो चीज़ हमें अर्थ में नहीं देखने को मिलता है उसे हम एक्सटिंक्ट कहते हैं. इस तरीके से अगर एनिमल्स एक्सटिंक्ट होते जाएँ तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ जाएंगी, एंड दिस आर द रीजन्स दैट आर लीडिंग टू डिक्लाइन इन वाइल्ड लाइफ. इज़ इट पॉसिबल टू प्रोटेक्ट आर वेजिटेशन एंड वाइल्ड लाइफ? ऑफकोर्स येस, बिकॉज वट एवर प्रॉब्लम्स वी हैव डिस्कस्ड, इट इज़ मेनली ह्यूमन प्रॉब्लम्स. हाउ कैन वी कंजर्व? अफॉरेस्टेशन, इंस्टेड ऑफ डिफॉरेस्टेशन वी शुड प्लांट मोर ट्रीज. वी शुड प्रिवेंट सॉइल इरोजन. हाउ वी विल प्रिवेंट सॉइल इरोजन? बाई फॉलोइंग मेथड्स ऑफ मल्चिंग. पढ़ाया ना? बाई फॉलोइंग मेथड्स ऑफ काउंटूर बैरियर्स, शेल्टर बेल्ट्स, राइट? इस तरीके से यू हैव टू रिलेट. ओवर ग्रेजिंग को प्रिवेंट करना होगा ताकि और ज़्यादा ग्रीनरी रहे. वाइल्ड लाइफ कैसे कंजर्व करेंगे? हंटिंग बैन कर दीजिए, पोचिंग बैन कर दीजिए. सलमान खान वाला केस याद है? देर वॉज अ बर्स्टर दैट ही हैज़ हंटेड एंड पोच्ड. ही वॉज गोइंग टू अ लॉट ऑफ कोर्ट्स बिकॉज ऑफ दिस, राइट? सी हियर, इट इज़ इन सर्च एंड दिस एनिमल इट इज़ हाइडिंग. बाई क्रिएटिंग नेशनल पार्क्स, बाई क्रिएटिंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, बाई क्रिएटिंग प्रोटेक्टेड एरियाज, वी कैन कंजर्व आर वाइल्ड लाइफ. दिस इज़ बिकॉज जब हम लोग जूज वगैरह बना देंगे तो यहाँ पे ह्यूमन इंटरफेरेंस कम हो जाएगी, एंड दिस प्लेसेस विल बी सेफ फॉर एनिमल्स, सो देयर पॉपुलेशन विल इंक्रीज. वॉट आर सम ऑफ द नेशनल पार्क्स? जिम कॉर्बेट, ओके, देन यू हैव सो मेनी नेशनल पार्क्स आर देयर. जिम कॉर्बेट, कान्हा, ओके, दिस इज इन मध्य प्रदेश, दिस इज इन उत्तराखंड. सो दिस वे यू हैव अ लॉट ऑफ नेशनल पार्क्स. इन असम यू हैव, ओके, सो दिस यू हैव टू अंडरस्टैंड, एंड बाई बिल्डिंग ऑल ऑफ दिस वी कैन हेल्प टू सेव आर वाइल्ड लाइफ. सी वॉट हैपेंड, एज आई टोल्ड यू कि स्कैवेंजर्स आर वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एग्जिस्टिंग इन द एनवायरमेंट. वंस अपॉन अ टाइम वॉट वॉज हैपनिंग, बहुत सारे वल्चर्स मर रहे थे. तब देखा गया कि ये लोग जो वल्चर्स डेड बॉडीज को खाते हैं, तो ये जब डेड काउज वगैरह को खा रहे थे तो देखा गया था कि बहुत सारे वल्चर्स एक साथ जब मर रहे हैं दैट मीन्स देर इज़ सम रीज़न. सो डाइक्लोफेनेक एक पेन किलर था विच वॉज बींग इंजेक्टेड टू द काउज एंड अदर लाइफ स्टॉक. अब जब ये काउज एंड अदर लाइफ स्टॉक को ये दिया जा रहा था आफ्टर दे डाइड, दिस डाइक्लोफेनेक वॉज गोइंग टू द वल्चर वेन द वल्चर वॉज ईटिंग द डेड काउज. सो बाई दिस वॉट हैपेंड, डाइक्लोफेनेक वॉज बैंड. दे सेड कि इट कैन नॉट बी यूज फॉर गिविंग टू द लाइफ स्टॉक बिकॉज इफ वल्चर्स कीप डाइंग देन देर विल बी लेस स्कैवेंजर्स, एंड इफ देर आर लेस स्कैवेंजर्स एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स विल अपियर. ओके, सो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव स्कैवेंजर्स ऑल्सो इन आर एनवायरमेंट. कंजर्वेशन ऑफ वाइल्ड लाइफ क्या क्या और कर सकते हैं? लेक्स बना सकते हैं, वेटलैंड्स को कंजर्व कर सकते हैं. एनिमल ट्रेड को बहुत हैवी पेनल्टीज कर दो, लाइफ टाइम इम्प्रीजनमेंट कर दो, राइट? सो बाई दिस वी विल बी मोर सॉफ्ट टूवर्ड्स एनिमल्स. वी शुड नॉट बी क्रूएल टूवर्ड्स एनिमल्स. क्रूएल मतलब रूड. वी शुड नॉट बी, बिकॉज एनिमल्स आर ऑल्सो लिविंग थिंग्स, राइट? लिविंग बींग्स. एनिमल किलिंग को इलीगल कर दीजिए, जैसे कि लायंस, टाइगर्स, इंडियन ग्रेट, इंडियन बस्टर्ड, पीकॉक्स, ये सबको कंजर्व करने के लिए इंडिया में इसे इलीगल बताया गया है. अदर मेथड्स, वी शुड लीड टू अवेयरनेस प्रोग्राम्स. अवेयरनेस मतलब ज़्यादा लोगों को अवेयर कीजिए दैट वी शुड डू एक्टिविटीज लाइक वन महोत्सव. वन इज़ बेसिकली फॉरेस्ट और ट्रीज, एंड महोत्सव इज़ बेसिकली अ सेलिब्रेशन. सो वी शुड ऑल कम टुगेदर, प्लांट ट्रीज. वी शुड इनेबल द कंसेप्ट ऑफ सोशल फॉरेस्ट्री, एंड वी शुड
rely on organizations and conventions like CITES. What is CITES? It is Convention on International Trade in Endangered Species. इसमें फ्लोरा फौना दोनों कवर्ड है. अब फ्लोरा क्या है? फ्लोरा आर प्लांट्स, फौना आर एनिमल्स. साइट्स क्या कहता है? इफ़ देर आर सर्टेन थिंग्स एंड प्लांट्स एंड एनिमल्स दैट इट इज़ प्रोटेक्टिंग, देन इफ़ यू आर ट्रेडिंग इन देम यू विल इंजॉय डिफरेंट काइंड, यू विल हैव डिफरेंट काइंड ऑफ पनिशमेंट्स. सो इट रिस्ट्रिक्ट्स एनिमल ट्रेड एंड इट एम्स टू प्रोटेक्ट एनिमल्स. सो दिस काइंड ऑफ मेथड्स मस्ट बी यूज. With this, we come to the end of your lesson. I hope all of this has been clear to you guys. I again request you all, please hit the like button. Also, let me know in the comment section if you have understood whatever it is, and do subscribe to our channel for more such videos. Thank you. Stay connected, guys. I'll look at you with the next set of lessons. Bye-bye and take care.